Hello guys, welcome to the Study Art channel. This video created by Kunal Kumar. इस वीडियो में हम SSC CHSL में होने वाले टाइपिंग टेस्ट के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे, जैसे कि टाइपिंग स्पीड रिक्वायर्ड, वर्ड्स इंक्लूडेड, टाइप्स ऑफ मिस्टेक्स, एक्यूरेसी नीडेड, लेवल ऑफ पेपर, हाउ पेपर कंडक्टेड, स्मॉल बट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, प्रिपरेशन रिक्वायर्ड। टाइपिंग टेस्ट रिक्वायर्ड। अगर आप इंग्लिश में टाइप कर रहे हैं तो आपकी स्पीड 35 वर्ड पर मिनट मिनिमम क्वालिफाई करने के लिए आपकी स्पीड होनी चाहिए, और अगर आप हिंदी में टाइप कर रहे हैं तो आपकी स्पीड 30 वर्ड्स पर मिनट मिनिमम होनी चाहिए। वर्ड्स इंक्लूडेड, all the alphabets will be included. Alphabets such as A, B, C, D up to Z will be included as a key depression, and all the numbers will also be included. Space is also included as a key depression. ये बहुत ही मेन पॉइंट है। स्पेस जो हम दो वर्ड्स के बीच में जो स्पेस छोड़ते हैं वह भी की डिप्रेशन में काउंट होता है। फोर्थ, एनी अदर साइन विल ऑल्सो बी इंक्लूडेड सच एज your full stop, exclamatory mark, etc. And fifth point is very important. Shift will not be included as a key depression. Shift key depression में include नहीं होगी। Types of mistakes. First is omitting. For example, अगर आप कोई भी लेटर लिखना भूल गए हैं जैसे राम, तो उसमें की डिप्रेशन है 3 वर्ड्स, 3 digits, RAM. So the 3 key depression will be minus from the total key depression जो आपको टाइप करनी होगी। Second point, wrong word written. For example, you have to write. Write एक word है जो आपको लिखना था, but you have written wrongly. You have written WRIGHT. तो उस वर्ड का की डिप्रेशन टोटल कितने हैं? 5, RIGHT, लेकिन आपने रॉन्गली रिटर्न है, लेकिन लिखा तो है। सो आपका जो 5 वर्ड्स हैं, जो 5 की डिप्रेशन है, उसे डिवाइड कर दिया जाएगा 2 से, एंड देन इट विल बी डिडक्टेड बाय टोटल की डिप्रेशन। देन कम्स एक्यूरेसी नीडेड। एक्यूरेसी SSC CHSL में 2 पोस्ट होती हैं, LDC एंड DOE। LDC के लिए आपको मिनिमम 93% एक्यूरेसी चाहिए जनरल के लिए, एंड फॉर अदर कैटेगरीज एटलीस्ट अबाउट 90%, एंड फॉर DOE मिनिमम 95% फॉर द जनरल एंड अदर कैटेगरीज एटलीस्ट 93%। बट फॉर द सेफ्टी पर्पज आप 95% एक्यूरेसी अपनी बना के चलें फॉर द श्योर सिलेक्शन। लेवल ऑफ पेपर कैसा आता है? पेपर विल बी ईजी। 1750 की डिप्रेशंस हैव टू बी टाइप्ड इन द एग्जाम हॉल। आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा जिसमें 1750 की डिप्रेशंस होंगी। मोस्ट ऑफ द वर्ड्स विल बी ऑफ 4 to 5 वर्ड्स। 4 to 5 अल्फ़ाबेट के ही वर्ड्स होंगे, उससे ज़्यादा नहीं होंगे। ओनली फ्यू वर्ड्स विल बी डिफिकल्ट एंड लेंथी। नंबर्स विल हार्डली कम्स इन द एग्जाम टू टाइप। नंबर्स बहुत ही कम मात्रा में एग्जाम में आते हैं, जैसे कि आपके 1, 2, 3 ईयर दे दिया 1805, 1806, डेज दे दिए, डेट दे दी। ये बहुत ही रेयर देखे जाते हैं टाइपिंग टेस्ट में। फिर आता है आपका हाउ पेपर कंडक्टेड। पेपर कैसे कंडक्ट किया जाता है? पहले तो आपको सेंटर्स अलॉट किए जाएंगे, देन अ ग्रुप ऑफ फ्यू कैंडिडेट्स विल बी कॉल्ड 1 by 1। ग्रुप बना दिया जाएगा फ्यू कैंडिडेट्स का, और 1 by 1 उन्हें बुलाया जाएगा। उनके सारे डॉक्यूमेंट्स, एडमिट कार्ड्स वगैरह चेक किए जाएंगे। देन यू विल बी गिवन अ प्रिंटेड पेपर। आपको एक प्रिंटेड पेपर दिया जाएगा जिसे आपको टाइप करना है कंप्यूटर पे विद द हेल्प ऑफ कीबोर्ड। द गिवन पेपर शुड बी कंप्लीटेड विद इन द गिवन टाइम। आपका जो टाइम लिमिट है LDC के लिए 10 मिनट्स एंड 15 मिनट्स फॉर द DOE, ये आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको दिखता रहेगा, और उसके टाइम लिमिट में ही आपको वह पैराग्राफ जो आपको पेपर पे दे रखा है उसे टाइप करना पड़ेगा कीबोर्ड से अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। इफ़ यू टाइप द रिक्वायर्ड पैराग्राफ बिफोर द टाइम लिमिटेड, और अगर आपने टाइम लिमिट से पहले पैराग्राफ टाइप कर दिया है
सो यू कैन यूज द बैक स्पेस। आप बैक स्पेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं टू करेक्ट द वर्ड्स जो आपने रॉन्गली रिटर्न किए हैं पहले। एंड देन एट लास्ट टाइप द पैराग्राफ विल बी टेकन आउट एज अ प्रिंट आउट एंड विल बी सबमिटेड टू द इन्विजिलेटर। जो भी आपने पैराग्राफ टाइप किया है कंप्यूटर स्क्रीन पे उसका प्रिंट आउट निकालिए और सबमिट कर दीजिए इन्विजिलेटर को। स्मॉल बट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको ध्यान में रखने हैं while doing the paper, while doing the typing in the exam hall. First, use of tab at the starting of a new paragraph. आपको टैब का इस्तेमाल करना पड़ेगा जब भी आप नया पैराग्राफ स्टार्ट कर रहे हैं। सेकेंड, स्पेस विल बी इंक्लूडेड एज अ की डिप्रेशन। स्पेस इंक्लूड होगा की डिप्रेशन में। थर्ड, बैक स्पेस इज अलाउड टू यूज इन द एग्जाम। बैक स्पेस आप अलाउड है, आप यूज कर सकते हो और ये एक बेनिफिट पॉइंट है स्टूडेंट्स के लिए। प्रिंट द शीट आफ्टर इट इज टाइप्ड, प्रिंट करके इन्विजिलेटर को सबमिट करना। चेक द कीबोर्ड एंड ऑल द कीज बिफोर द टाइम एग्जाम बिगिन। आपको कुछ समय दिया जाएगा, पहले एग्जाम होने से पहले कुछ समय दिया जाएगा जिससे आप अपना कीबोर्ड्स की जो कीज़ हैं वे चेक कर सकें कि ये अच्छी तरह से काम कर रही हैं या नहीं। एंड इफ़ यू फाइंड एनी डिफ़िकल्टी तो आप उसे चेंज करा सकते हैं। 6th पॉइंट, फिल द रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन करेक्टली। जो भी इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन्स पे उसको आप करेक्टली फिल कर दें। एंड 7th पॉइंट, मेक श्योर यू रीच एट द अलॉटेड टाइम एट द सेंटर। आप अलॉटेड टाइम जो आपको गिवन है सेंटर पे एट द डे एंड द अलॉटेड टाइम, उससे पहले ही पहुंच जाए अलॉटेड टाइम से। बच्चे अक्सर पूछते हैं कि प्रिपरेशन कैसे की जाए टाइपिंग टेस्ट की। देखो बच्चों, सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया है एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल 2017 पे, तो आपके पास इनफ टाइम है टू प्रैक्टिस ऑन योर टाइपिंग। अगर आप 1 से 2 घंटे भी आप डेली दे रहे हैं तो यू कैन इजीली गेन स्पीड ऑफ 35 to 40 वर्ड्स पर मिनट इन जस्ट 2 months। और आप अगर गेन कर चुके हैं 40 वर्ड्स पर मिनट तो यू शुड ऑल्सो प्रैक्टिस एटलीस्ट 15 to 30 minutes टू मेंटेन द स्पीड। मेक श्योर यू प्रैक्टिस फॉर द नंबर्स एंड साइंस ऑल्सो। इनकी भी प्रैक्टिस कीजिए, नंबर्स and science also, it might come in the exam. And then last point, if you reach at 40 words per minute then you can easily clear the exam। आप एग्ज़ाम ईजी आता है, आप क्लियर आसानी से कर देंगे अगर आपकी स्पीड 35 to 40 वर्ड्स पर मिनट आने लग गई है तो। एंड आप 1-2 मिनट पहले ही क्लियर कर दोगे तो आपके पास इनफ टाइम होगा कि आप जो रॉन्गली टाइप्ड वर्ड्स हैं आपके पहले उन्हें आप करेक्ट कर सकें और एक्यूरेसी आप मेंटेन कर सकें। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। लाइक कीजिए वीडियो को एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल। बेस्ट ऑफ लक फॉर द एग्ज़ाम।